हेलो, हाँ कौन बोल रहे हो? तुम ही बताओ। अरे मुझे क्या पता तुम कौन बोल रही हो, ऐसे तो पता नहीं दिन में कितने फोन आते हैं, तुम ही बताओ। हम तो दीवाने हैं तुम्हारे। अरे यार तुम बोल रही हो क्या? मैं तो कुछ और ही समझा था। यार ये धक धक की आवाज कैसे आ रही है? बोले मेरी धड़कन। अच्छा धड़कन वाला चक्कर है। ये बताओ कब आ रही हो मेरी तरफ घूमने? कल गली से गुजरूंगी मैं तो रहना खिड़की खोले माही। अरे खिड़की क्या, पूरा दरवाजा खोल के रखूंगा। लेकिन यार ये मेरी कॉलोनी वाले लोग हरामी टाइप के इंसान हैं। तुझे यहाँ देख लिया ना तो तरह तरह की बातें बनाएंगे। कोई बोले कुछ बोले परवाह नहीं। अरे तुम्हें तो कोई परवाह नहीं, लेकिन मैं तो यहाँ बदनाम हो जाऊंगा ना। वैसे अगर 2-4 दिन नहीं मिले तो कोई परेशानी थोड़ी है। कुछ कुछ होता है। अच्छा कुछ कुछ होता है। यार समझ में नहीं आता, मेरी तो शक्ल भी इतनी अच्छी नहीं है, फिर भी मैं तेरे को कैसे पसंद आ गया? तबा तुम्हारे ये इशारे। तो आपको मेरे इशारे पसंद हैं? ऐसा क्या है मेरे इशारे में जो तुमको इतना बेकरार कर देता है? जो दिल के। क्या बात है, मुझे तो पता ही नहीं था कि मेरे इशारे इतने पावरफुल हैं जो दिल के तार को टच करके आते हैं। चलो इशारों को मारो गोली, ये बताओ मैं कैसा लगता हूँ? मेरे भोले सनम, मेरे प्यारे सनम। अच्छा जी, अगर मैं इतना ही अच्छा लगता हूँ तो फिर शादी ही कर लो ना मेरे से। शादी वादी के चक्कर में मुझे नहीं पड़ना। क्यों, शादी करने में क्या परेशानी है? 4 दीवारों में घुट घुट के मुझे नहीं मरना। अरे कोई 4 दीवारी में नहीं रखूंगा यार, खुली सैर कराऊंगा तेरे को लंदन पेरिस की। संग तेरे नाम आऊंगी। ठीक है, अगर मेरे से शादी नहीं की ना, तेरी भी किसी से शादी नहीं होने दूंगा। तुझको ना दूल्हा बनाऊंगी, चाहे कवारी मर जाऊंगी। मतलब तू शादी करेगी ही नहीं मेरे से? तो ठीक है, चूहे मारने वाला जहर खा के मरूंगा और सुसाइड नोट लिख के जाऊंगा तेरे नाम का। लो मैं मान गई। क्या मान गई? तुझसे ही शादी रचाऊंगी। हाय हाय मैं मर जाऊंगा गुड़ खा के। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिए।